दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय के IQAC सेल की ओर से NEC और NIRF मूल्यांकन कार्यशाला का आयोजन शनिवार को संवाद भवन में किया गया। NEC एक्सपर्ट की टीम ने 2 सत्र में आयोजित कार्यक्रम के दौरान विश्वविद्यालय के संकायाध्यक्षों, विभागाध्यक्ष को तो दूसरे सत्र में एडेड कॉलेज के प्रधानाचार्यों के साथ संवाद किया और NEC मूल्यांकन और NIRF रैंकिंग में अच्छी रैंक हासिल करने के उपयोगी सुझाव दिए। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि NEC के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर VS चौहान ने DDU गोरखपुर विश्वविद्यालय की NEC मूल्यांकन और NIRF रैंकिंग की तैयारियों पर प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा कि गोरखपुर विश्वविद्यालय काफी पुराना विश्वविद्यालय है। NEC और NIRF दोनों नई संस्थाएं हैं। आज आवश्यकता है कि गोरखपुर विश्वविद्यालय में एक सेंटर स्थापित किया जाएगा जो उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड के राज्य विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों को NEC मूल्यांकन और NIRF रैंकिंग की तैयारियों में एक मॉडल केंद्र के रूप में विकसित किया जाए जो उच्च शिक्षा में गुणवत्ता बढ़ाने की दिशा में कार्य करेगा। इस अवसर पर विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर राजेश सिंह, राजस्थान विद्यापीठ के कुलपति प्रोफेसर SM सारंग देवोत, किरोड़ीमल कॉलेज की प्राचार्या डॉक्टर विभा सिंह, NEC के पूर्व सलाहकार डॉक्टर के रमा सहित विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालयों के शिक्षक मौजूद रहे। इस संबंध में गोरखपुर न्यूज से बात करते हुए NEC के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर VS चौहान ने कहा। That we have saved several lakhs also because there was some complication with the NEC. They agreed that they will convert in this thing. So that's probably what I understand. Many of us, many of state universities simply do not understand how to go with this. I had some little knowledge because one wishes. Rama is there, some people are there, I am in the part of some black team. And moreover, I handled this thing in BHU. When I was there, I handled this thing, how to showcase your things, how to showcase your achievements. So I understood this. We are more worth than what our SSR, is it SSR is saying. Sir, I'll share with you one of our achievements that recently US ranking, Dindal Gorakhpur University was top 100 universities in the country. They have one criteria, reputation of the university. One big criteria because US ranking is, they maintain a database of 1,30,000 academicians. So literally, we are having 1,000 universities in the country. Devapur, IIT Kanpur was placed 6th because IIT Kanpur is a very, very handsome country. But how it happened? Because it's a 70-year-old university established in 1950s. 1,30,000 database. They knew our reputation. We have been pioneering. Some of the part of 5,000 teachers, now they have 1,500 once IIT has grown out. 30 MOUs in pipeline, waste management, green campus initiative, and then almost 25 startup projects. Now, moving ahead, I will invite for NEC presentation again Professor Ajay Singh sir, part of zoology. And I'm very impressed that he's more clued into the system than any of us. So it's among US rankings. I think US rankings was such a blessing for the university. Not just because we were the only university of background, the only challenge now is to capture that data, structure it, knowing in this home, and we're fully confident that we're not able to meet criteria. So there are 7 teams, each headed by a coordinator. Now these teams are focused on their respective criteria, and the data collection is supported by 3 types of software. Institutions are being replaced by, knowledge shops. Media filter. The gap for one.
thing is that the EWS reservation seats are not filled up completely. And secondly, in many of the PG departments, some departments, the seats are not filled up, the traditional departments like philosophy. तो NAC और NIRF दो संस्थाएं हैं जो अभी नई हैं, कि दोनों का एक ही ध्येय है कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है यूनिवर्सिटीज़ में कॉलेजेज़ में उसको पहले तो कैसे असेस किया जाए और असेसमेंट के बाद में उसको कैसे इम्प्रूव किया जाए। NIRF हर साल ग्रेडिंग देता है, वो रिलेटिव ग्रेडिंग देता है, और NAC का जो है वो पाँच साल डिपेंड करता है, 5 साल की रेटी होती है। उसमें इन दोनों का ब्रॉडली पैरामीटर्स एक ही होते हैं, क्वालिटी दोनों चेक करते हैं, बट असेसमेंट एक्रेडिटेशन एक बार मिलने से तो उसको आप 4-5 साल तक निभा सकते हैं। NIRF हर साल होता है, जैसे मैंने कहा इसका ध्येय एक ही है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को कैसे जांचा जाए और कैसे आगे ले जाए। इसको तो बंद कर दो, दोनों के लिए इसको तो बंद कर दीजिए सर। मैं ये देखता हूँ, मेरे आने के बाद में, मैं गोरखपुर बहुत समय से आना चाह रहा था, बट ये यूनिवर्सिटी पुरानी यूनिवर्सिटी है, इसकी बहुत सारी स्ट्रेंथ है, और चूँकि NIRF और NAC थोड़े नए हैं, नई संस्थाएं हैं, तो मैं सोचता हूँ गोरखपुर यूनिवर्सिटी बड़े आराम से एक मॉडल यूनिवर्सिटी बन सकती है बाकी सबको फॉलो करने के लिए, बल्कि ये एक रिसोर्स साधन भी बन सकती है, क्योंकि NAC वगैरह के जो पैरामीटर है वो कुछ लोगों को उनको समझने में थोड़ा समय लगता है। जैसे मेरे पास डेटा है, मैंने काम किया हुआ है, उसको कैसे आगे मुझे देना है उसको समझने में कई बार थोड़ी मुश्किल आती है। तो गोरखपुर में अगर हिम्मत का, गोरखपुर ने पहले ही एक साल में काफ़ी नए वाइस चांसलर के अंडर बहुत सारा काम पहले ही कर लिया, तो मैं सोचता हूँ ये बिल्कुल ठीक टाइम है, अगर यहाँ एक सेल बने बाकी सब यूनिवर्सिटी इसकी इससे मदद ले सकती है, तो इसलिए मैं सोचता हूँ गोरखपुर मॉडल यूनिवर्सिटी बन सकती है ताकि बाकी सब यूनिवर्सिटी को इससे फ़ायदा हो। NAC की यहाँ बिल्कुल तैयारी तेज़ी से हो रही है, ऐसे NAC की कोई तैयारी कोई ऐसी स्पेशल नहीं होती है, अपना डेटा ही देना होता है, आपको कुछ डेटा जो नहीं है वो थोड़ी निकाल के दीजिएगा, मगर जो डेटा आपके पास है उसको इकट्ठा कैसे करना है, उसको समझना कैसे है और उसको आगे कैसे देना है, वो यहाँ पर बड़ी तेज़ी से काम हो रहा है, और उसको मैं तो सुना आज आके तो मैं बड़ा खुश हूँ कि ये बिल्कुल तैयार है एकदम से। मैं कुछ और ही कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ खुद तो ये करेंगे मगर ये यूनिवर्सिटी अपने एक्सपीरियंस से बाकी यूपी की और बिहार की और नेबरिंग स्टेट की यूनिवर्सिटी है उनके लिए मॉडल बन सकता है, वो इससे सीख सकते हैं और वो इससे मदद ले सकते हैं और इसको स्ट्रक्चर किया जा सकता है, वो पॉसिबिलिटी बहुत एक्साइटिंग है।